हाय गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा हमदर्द का एक बेहतरीन असरदार दवा सदूरी कफ सिरप के बारे में। गाइस, सदूरी कफ सिरप जड़ी बूटी से बनी यूनानी दवा है। खांसी, जुकाम और अस्थमा आदि में काम आती है। यह कफ को पतला करके निकाल देता है और श्वसन तंत्र को नॉर्मल कर देती है। इसमें केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया है और ना ही ज़्यादा जड़ी बूटियों का। यह सिर्फ 8 जड़ी बूटियों से मिश्रण से बनी है। जूका, ये फेफड़े में चिपके कफ को पतला करने में मदद करता है। दूसरा, काकसी, यह कफ को बाहर निकालता है। तीसरा, चुनाव, अस्थमा में मदद करता है। चौथा, तुलसी, हम सभी जानते हैं कि ये खांसी, जुकाम, बुखार को दूर करता है और एंटीसेप्टिक, बैक्टीरिया और वायरस को दूर करता है। सूट मतलब सूखी हुई अदरक, ये डाइजेस्ट को दूर करने में मदद करता है। मुलेठी, खांसी जुकाम में काम आता है। पीपल, ये गले की खराश, बुखार और पेट की बीमारी को दूर करता है और ये ज़्यादातर हमदर्द वाली दवा में प्रयोग होता है। वसाका, सीने के जकड़न में लाभदायक है। इन 8 जड़ी बूटियों का मिश्रण से बना है। बहुत इफेक्टिव और पावरफुल है। सदूरी के फायदे: सर्दी, अस्थमा, सीने की जकड़न, सूखी हुई कफ, बलगमी कफ, जुकाम, फेफड़े की इन्फेक्शन को भी ठीक करता है और काली बलगम आदि। अब इसका डोज के बारे में बात करते हैं, इसका प्रयोग के बारे में। 1 से 2 टीस्पून 3 टाइम ए डे, मतलब दिन में 3 बार 1 से 2 चम्मच लेनी है और बच्चों को आधे से 1 चम्मच। इसके पीने के बाद पानी का इस्तेमाल नहीं कर सकते। इस सिरप का टेस्ट भी अच्छा है। ये सिरप को बच्चे, जवान, बूढ़े सभी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये 2 फॉर्म में आती है, सदूरी एंड सदूरी शुगर फ्री। शुगर वालों को शुगर फ्री वाला इस्तेमाल करना चाहिए। गाइस, इस प्रकार नई नई वीडियो जानकारी के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, प्रिंस अजीमुद्दीन। लाइक एंड शेयर वीडियो। थैंक यू। हैव ए नाइस डे।